राम राम साथियों, ये देखने रहे थे बिल्ली और बिल्ला। ये देखो बेडी है, एक बच्चा दो है, एक बच्चा और पूछना पड़ा लग रहा है। एक रह रहे ये जो खड़े हैं वो बिल्ला है और ये बिल्ली है और ये बच्चा है। हाँ, ये छोटे मोटे बिल्ली, ये अपने जो लोकल बिल्ली होते हैं देसी, विदेशी बिल्ली डर भी को नहीं है। ये देखो बिल्ली दिखाऊंगा मैं। ठीक है दोस्तों, बताओ किसी की लगी जाना। ये तो सुस्त हो रही है, सुस्ती है खा पी के। ये बिल्ला एक्टिव है और बच्चा एक्टिव है। बिल्ली थोड़ी सुस्त है।